تفددي وصلاته دوما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم والآل والأصحاب هم بايعند شدائدي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأمرهم شورى بينهم آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين غوث أعظم بمن بسر سامى مدد قبل يدي مدد كعب إيمان مدد کچھ معروضات آپ کے سامنے رکھوں اس سے پہلے میں چاہتا ہوں آئیے بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ حضور سید الکونین محبوب دارین امام الانبیاء فخر الانبیاء سید الانبیاء قائد الانبیاء جگت گرو سرور عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ عالی میں محبت کے ساتھ درود شریف کا نذرانہ پیش کریں اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم صلوا عليه الصلاه والسلام عليك دائما يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لائق مبارک باد ہیں ٹیکم گڑھ شہر کے سامعین اور یہ ذمہ دار علماء کرام بالخصوص استاد القراء استاد الشورى حضرت علامہ قاری اخلاق صاحب قبلہ حفظه الله تعالى اللہ تعالی ہمارے ان بزرگوں کو سلامت رکھے بزرگ عالم دین حضرت علامہ مولانا عبداللطیف صاحب قبلہ یوں سمجھ لیجئے کہ ایرج شریف سے میں ان بزرگوں کو اپنا سبق سنانے آیا ہوں انا کو کر دے فنا اور دل کو کر بسمل بہت سنبھل کے قدم خانقاہ میں رکھنا میرے مرشد حجت الخلف بقیت السلف مفتی نانپارہ فرماتے ہیں صدر سے صدرہ نکال قالا اقول و بھول جا مکتبے عشق میں آ عجب نرالی شان ہے بالکل آپ پر بوجھ نہیں بنوں گا نوشے میاں محمد اکمل رضا صاحب ان کے لیے ڈھیر ساری دعائیں مبارک بادیاں کل جو آپ کا عقد مسنون ہونے جا رہا ہے اللہ تعالیٰ اس میں بے شمار برکتیں عطا فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کی آنے والی جو نسل ہوگی اس میں اللہ غازی بنائے اور دین کے سپاہی پیدا فرمائے ٹیکم گڑھ کا بولنا پورے ہندوستان میں مشہور ہے چونکہ اس سرزمین کو بزرگوں کے قدموں سے نسبت ہوئی ہے کیپٹن صاحب کو میں مبارک باد پیش کرتا ہوں اور آج بڑی خوشی مجھے اس بات کی ہے محسن قوم و ملت حاجی مستقیم صاحب قبلہ بظاہر تو ٹہرولی میں رہتے ہیں لیکن آپ کی ابتدا جو ہے وہ ہمارے علاقے سے ٹہرولی سے ہے اور بالکل ایک دیرینہ تعلقات ہمارے گھر کے ایرج شریف سے آپ کے سلام دادا ہوں اللہ ان کی مغفرت فرمائے بے حساب اور صدر ٹیکم گڑھ جناب عبدالرزاق صاحب قبلہ نے گل پوشی فرمائی کیپٹن صاحب حاجی اختر صاحب بیٹھے ہیں اور کس کس کا نام لوں کسے چھوڑ دوں جو ذرہ جس جگہ ہے وہی آفتاب ٹائم کم ہے کام زیادہ ہے بالکل میں زیادہ لمبی تقریر کا عادی نہیں ہوں اور راتری کے 11:30 ہونے کو ہیں تو ایک گھنٹہ میں فاسٹ چل رہا ہوں شاید میری گھڑی جو ہے آج ہی حرکت کر گئی بہرحال اس کی حرکت میں بھی برکت نظر آئی اللہ تعالیٰ کرم فرمائے اور کیپٹن صاحب صرف ٹیکم گڑھ تک نہیں ہیں مفتی نانپارہ کا یہ بولتا ہوا فیضان ہے کہ پورے ہندوستان میں انہیں نعت پڑھنے کا شرف حاصل ہے مولانا عامر رضا صاحب مولانا آصف اور بلدیو گڑھ کا یہ ابھرتا ہوا ستارہ اور اقبال صاحب اردو دا آدمی بیٹھے ہوئے ہیں اس محفل میں دو عظیم شاعر بیٹھے ہیں ایک تو استاد شاعر ہیں اور اقبال صاحب کو میں نے کمرے سے سنا میں آئینہ ہوں دکھاؤں گا داغ چہرے کے جسے پسند نہ آئے وہ سامنے سے ہٹ جائے ہم پلٹتے نہیں بے جان کتابوں کے ورق ہم وہ پڑھتے ہیں جو چہروں پہ لکھا ہوتا ہے آؤ سرزمین سے رہا ہوں جہاں سے بیٹھنے کا قرینہ ملا ہے وقت کے مجدد نے جب دامن پھیلایا
और एरा शरीफ के बुजुर्गों की बारगाह में जब इस्तगासा पेश किया तो आला हजरत ने यूं कहा, बहरे इब्राहिम मुझ पे नारे गम गुजार कर, भीख दे दाता भिखारी बादशाह। वाह वाह वाह, बहुत अच्छा, जिंदाबाद जिंदाबाद। टाइम कम है और उर्दू हमारी खोसी गई है। कारी अखलाक साहिब कुल्ला जब एरा शरीफ आए थे शाही मस्जिद में, 14 गुंबद वाली मस्जिद है, मुफ्ती नानपारा थे, मुफ्ती असीउद्दीन साहब कुल्ला। आज हमारी आंखें तड़पती हैं, तरसते हैं हमें ऐसे बुजुर्गों को देखने के लिए। मुफ्ती असीउद्दीन साहब कुल्ला तकवे की जिंदा मिसाल का नाम। कारी अखलाक साहब ने एक नात पढ़ी थी, हमारा बचपन था उस वक्त। हमारे वाले साहब हजरत अल्लामा गुलाम यासीन साहब फरमाते थे, शोरा बहुत आए थे, कहा वहां साज था और यहाँ सोज था। बस अपनी बात को मैं आगे बढ़ाता हूँ, शादी की महफिल है। फलक पे शाहे मदीना की बात होती है, कहाँ कहाँ मेरे आका की बात होती है। जब भी आता है पर्दे की आबरू का सवाल, वहां पे फातिमा जहरा की बात होती है। जिंदाबाद जिंदाबाद। माइक के जरिए इस्लाम की मुकद्दस शहजादियां भी समाअत फरमा रही होंगी इंशाअल्लाह ताला। आप दिल थाम करके बैठे और कैप्टन साहब के घर पर ये प्रोग्राम है और सब ने गौस पाक का नाम लिया तो मैं क्यों महरूम हो जाऊं। बहुत अच्छा, जिंदाबाद जिंदाबाद। कारी यकीन साहब शायद चले गए हैं, फोन करके बुलवा लीजिए, क्योंकि मेरे हमसबक साथियों में से हैं वो। हाँ, मेरे बचपन के दोस्त हैं। आज पूरी दुनिया माशाल्लाह दो तीन शेर हस्बे फरमाइश। मैं भी गौसे आजम की बारगाह में नजर करता हूँ, हजरत आपकी दुआ चाहता हूँ। इमदाद गौसे आजम, इमदाद गौसे आजम, इमदाद गौसे आजम, इमदाद। ये वक्त मदद है, थोड़ा धीरे से आप गुनगुना लीजिए। बाकी मैं आपको ज्यादा नहीं कहूँगा कि हाथ उठा के बोलो कि पैर फैला के बोलो, जैसे बोलना है वैसे बोलिए। अगर समझ में कुछ बातें आ जाएं तो बस मेरे लिए दुआ कर दीजिए। इमदाद गौसे आजम, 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 इमदाद गौसे आजम। सुन लीजिए अब तो दिल की, सुन लीजिए अब तो दिल की फरियाद गौसे आजम, इमदाद गौसे आजम, जिंदाबाद। इमदाद गौसे आजम। हंसती है मुझ पे दुनिया, हंसती है मुझ पे दुनिया, हंसता है ये जमाना, हंसता है ये जमाना, हंसती है मुझ पे दुनिया, हंसता है ये जमाना, हंसता है ये जमाना। कोई पुकारे पागल, कोई कहे दीवाना, कहे दीवाना। मेरी जिंदगी दगी की ये है, मेरी जिंदगी की ये है, रुदाद गौसे आजम। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, बहुत अच्छा भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। क्या कहने, जिंदाबाद, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये हमारे हम सबक साथियों में से हैं कारी अकील साहब और ताज प्रेस, आपका बड़ा मशहूर इश्तहार वगैरह सब छतरपुर में आप छापते हैं, अल्लाह सलामत रखे। आज कैप्टन साहब दिल से ये कह रहे होंगे, रफीक कैप्टन साहब दिल से ये कह रहे होंगे, आ जाओ पीरे पीरा, आ जाओ पीरे पीरा, आ जाओ मीरे मीरा, अब कुटिया जगमगा। आप सब कह रहे होंगे आ जाओ, अरे यहाँ बैठ के तुम 100 बार याद करो उन्हें, वो अपने मजार में हम गुलामों को एक बार याद कर लें,
निगाहे यार हो जाए तो बेड़ा पार। उस्ताद शोरा अल्लामा अरशद वारसी साहब कबूला तशरीफ फरमाए बरादर अकबर, इस यकीन के साथ। और जब गौस पाक का नाम जब आए तो दिल मचलने लगता है, क्योंकि आप फरमाते हैं ये सूरज जब तक नहीं निकलता जब तक अब्दुल कादिर कोड़ा नहीं मारता। मुनाफिज है तेरा खामा तेरी सैफ तेरी, दम में जो चाहो करो दौर है शाह तेरा। वाह क्या मर्तबा ए गौस है बाला तेरा, ऊंचे ऊंचों के सरों से कदम आला तेरा। सर भला कोई क्या जाने के है कैसा तेरा, औलिया मलते हैं आंखें वो है तलवा तेरा। वाह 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 बहुत अच्छा, जिंदाबाद। ये आखिरी शेर टीकमगढ़ की सरजमीन पर पढ़ने जा रहा हूँ, और कैप्टन साहब की इस वक्त की जो कैफियत है मुलाहिदा फरमाए कि आ जाओ पीरे पीरा, आ जाओ मीरे मीरा, अब कुटिया जगमगा दो, अब कुटिया जगमगा दो। है इश्क मेरा सच्चा, है इश्क मेरा सच्चा, दुनिया को ये बता दो, दुनिया को कि तेरे आशिक ने आलम क्या होगा, लब हिल भी नहीं पाते हैं करम, कर देते हैं अपने मस्तों पर जब ख्वाजा की ये बात है तो सरकार का आलम क्या होगा। मैं कहता हूँ इस देश में रहना होगा तो ख्वाजा ख्वाजा का तड़प के बोलो दोस्त, और दिल खोल करके कहिए, चूंकि आज हम इतिहास और तारीख से दूर हो गए, हम सिर्फ करे रहिए। कारी अखलाक साहब, आज मेरी बात हो रही थी, एक जमाना था कि झांसी में कारी नूर इलाही साहब थे, कपूर टेकरी, देखिए पुराने लोग बताएंगे। टीकमगढ़ में कारी अखलाक साहब, नधेरा में कारी कुतुबुद्दीन साहब, एरा शरीफ में मेरे वालिद हजरत मौलाना गुलाम मोहम्मद यासीन साहब। मैं देखा कि यार वही सादगी वही सब, कभी ज्यादा जो है चमक धमक वाले कपड़े, एक कारी को देखने के लिए लोग, अरे भाई शहर में कारी साहब आए हुए। आज मैं देखता हूँ हर करिए में कारी है, हालांकि वो किरत नहीं जानता, उसने किरत की किताबों को माफ कीजिएगा अर्ज कर रहा हूँ माजरत के साथ, वो जानता ही नहीं रवायत हफ्स क्या चीज है, वो जानता ही नहीं। लेकिन कारी साहब, मौलाना साहब कारी अकील साहब, ये लखनऊ वाली सियासत पढ़े अल्हम्दुलिल्लाह, और दरसे हिफ्ज में हम लोग साथ में थे, वो जमाना भी हमारा बहुत शानदार था पढ़ाई का। हाँ ये कारी साहब गवाह हैं कि सबसे पहले बैठकर सबक सुनाते थे, तड़प के बोलो सुभान अल्लाह। हाँ खुद से चल के नहीं ये तर्ज सुखन आया है, पांव दाबे हैं बुजुर्गों के तूफान आया। आज तो जिसको देखो वही कारी, जिसको देखो वही मौलाना। अरे भाई जो मौलाना है फिर उसका क्या होगा, इल्म की कैसी फजीयत कर रहा है, बेपढ़ा सबको नसीहत कर रहा है। इमला लिखना नहीं आता, मैं तनकीस नहीं कर रहा हूं, लिखना नहीं आता। किसी की काबिलियत जाननी हो तो उसकी तहरीर देखो कि लिखता कैसा है, तहरीर गड़बड़ तो समझो ये डालडा है। सुनिए तुम तो बड़े फखर से कहते हो, मैं भी कहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास डालडा नहीं है, हम सुन्नियों के पास डालडा नहीं है, पेवर घी है, शुद्ध घी, तड़प के बोलो हाजी साहब बुजुर्गों का घी हमारे पास, पेवर घी। डालडा वहाँ है, घी यहाँ है, कौवा वहाँ है, गौसी आजम का मुर्गा यहाँ है, खिचड़ी वहाँ है, मुहर्रम का खिचड़ा यहाँ है, वो दिल्ली देखते हैं, हम मुस्तफा का गुंबद देखते हैं, उनके पास सऊदी का रियाल है, हम सुन्नियों के पास आमीना का लाल है, और जहां आमीना का लाल है वहीं तो जन्नत की बहार है। जन्नत की बाहर कैसे है, मक्के की पावन धरती पर रहमत आलम नूर मुजस्सम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ लाए, सारी दाइयां अमीरों के बच्चों को लेकर चली गई, बड़ा मशहूर तारीखी वाकया। और अगर हम ये सरकार का मिलाद ना बयान करें तो कैप्टन साहब ने आज जो दिलो जान से महफिल सजाई है, अमीरों ने अमीरों के बच्चों को गोद लिया और चल दिया। और आज भी याद रखो कि झगड़ा किसी बात का नहीं है, न रंग का है, न नस्ल का है, न जाति का है, न प्रजाति का है, इब्तदा से झगड़ा चला रहा है अमीरी और गरीबी का।
मैं आईना हूँ, दिखाऊंगा दाग चेहरे, जिसे पसंद ना आए वो सामने से हट जाए। मक्के की पावन धरती है, तमाम दाइयों ने अमीरों नवाबों सरमायादारों के बच्चों को ले लिया, लेकिन आमीना के लाल को किसी ने हाथ नहीं लगाया कि बच्चा यतीम है। लेकिन वो कम किस्मत दाइयां ये नहीं जानती थी कि ये बच्चा यतीम नहीं, ये बच्चा दुर्रे यतीम है, अल्लाह के तमाम खजानों का मालिक है। बोलो अल्लाह के तमाम खजानों का मालिक है। हजरत हलीमा सादिया ने अपने शौहर से कहा कि हुजूर चलिए मक्का चलते हैं। अकमल साहब का क्या करेंगे, बीमार उठनी है, चलती नहीं। कहा चलो धीरे धीरे खरामा खरामा मक्का पहुंच ही जाएंगे, शायद कोई बच्चा हमें भी मिल जाए। चलती धीरे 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 मक्के की तरफ जा रही हैं और मक्के से दाइयां बच्चों को लेके वापस आ रही हैं। देखें वापस आ गए और ये दाखिल हुई मक्के की गलियारों में। आवाज दे रही है कोई माई जो अपना बच्चा मुझे दे, सारी दाइयों से उजरत कम लूंगी, पैसा कम लूंगी, बच्चे को प्यार बहुत करूंगी, ममता निसार करूंगी। है कोई माई जो अपना बच्चा मुझे दे दे। ये आवाज जब हजरत बीबी आमना रदियल्लाहु तआला अन्हा ने सुनी तो आपने फरमाया दाई क्या नाम है तुम्हारा। हजरत हलीमा सादिया ने अर्ज किया मेरा नाम हलीमा है। हजरत आमना रदियल्लाहु तआला ने फरमाती है किस कबीले से ताल्लुक रखती हो, तो हलीमा ने कहा कबीला बनी साद। हलीमा यानी हिल्म वाली, कबीला बनी साद यानी सादत वाला खानदान। परवरिश देखो यार कहां होने जा रही है। आमीना अमानत वाली, अब्दुल्लाह अल्लाह का बंदा। कहा दाई अंदर आ जाओ। जैसे हजरत हलीमा अंदर पहुंची, देखा कि जगत के पालनहार सामने आराम फरमा है, जन्नती दुशाला उड़ा हुआ है। हजरत बीबी आमना फरमाती है हलीमा ये मेरा लाल है जो जग में बेमिसाल है। आसमानों का नाम अहमद है, जमीन का नाम मोहम्मद है। हलीमा सादिया करीब नहीं जाकर के सरकार के सीने मुबारक पर अपना हाथ रखा, फतबस्सम दाहिका, आका मुस्कुरा दिए। कलप के बोलो जोर से, अरे बेटा मुस्कुराए तो तुम मचल जाते हो, कायनात के दूल्हा मुस्कुरा रहे हैं। मुस्कुरा दिए, फतबस्सम दाहिका, आका मुस्कुरा दिए। पर याद रखो जब नबी मुस्कुराते हैं तो कायनात का जर्रा जर्रा मुस्कुराता है, हवाएं मुस्कुराती हैं, फदाएं मुस्कुराती हैं, चांदनी मुस्कुराती, चांद की चकोर मुस्कुराती है, ये जर्रा जर्रा दरियाओं मौजों की रवानी मुस्कुराती है, चूंकि नबी मुस्कुरा रहे हैं। वक्त के मुजद्दिद ने अंगड़ाई ली, कलम उठाया और रजा बोले, लेकिन अगर आप बोल जाएं तो इंशाल्लाह मैं भी बोल जाऊं कि वो रहमतें मुजस्सम जब मुस्कुरा दिए हैं, सहराए जिंदगी में गुलशन खिला दिए हैं, उनकी आता ने मुफलिस सुल्तान बना दिए हैं, उनकी महक ने दिल के गुलचे खिला दिए हैं, जिस राह चल दिए हैं कूचे बसा दिए हैं, कि अल्लाह क्या जहन्नम अभी नसर होगा, रो रो के मुस्तफा ने दरिया बहा। बाबा नारे तकबीर, नारे रिसालत, कलामे आला हजरत। हजरत हलीमा सादिया ने सरकार को गोद में लिया। हजरत बीबी आमना ने फरमाया क्या उजरत लोगी। कहा जो चाहो दे देना, लेकिन ये बच्चा मुझे दे। तड़प के बोलो जोर से, जो चाहो दे देना, ये बच्चा मुझे दे दो। आगोश में लिया, जल्दी वही उठनी जब मक्का रही थी, धीरे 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 चलती नहीं थी, बीमार थी, नकाहत तारी थी, लेकिन जैसे ही हजरत हलीमा सादिया आका को लेकर उस उठनी पर सवार हुई तो पहले वो उठनी चलती नहीं थी, अब रुकती नहीं है। पहले चलती नहीं थी, अब रुकती नहीं है। मक्का से जो ताजिया बच्चों को लेकर आगे निकल गई थी, देखते ही देखते देखते क्या है, वो ताजिया पीछे रह गई, हलीमा की मुठनी आगे हो गई, जगत के पालनहार उस पे चल बाबा।
हर तरफ से आवाज आने लगी कि बड़ी तूने तौकीर पाई हलीमा, बनी तू मोहम्मद की दाई हलीमा। पहुंच गई आका को लेकर अपने घर पहुंची। सुनो, अब कोई काम नहीं। पहले लोगों की मजदूरी के सिलसिला में जाती थी, इधर उधर चली जाती थी, अब कोई काम हजरत हलीमा शादिया का नहीं है। सिर्फ इतना सा काम है, कभी सरकार के तलवों को चूम रही है। अरे आवाज बढ़ाओगे यार तब तो बोलूंगा मैं। अगर कोई दाएं बाएं की बात कर रहा हूँ, आपको अच्छा ना लग रहा हो तो बोल दीजिए, मैं तो वैसे ही बंद करने वाला था। इजाजत हो तो बस थोड़ा सा बढ़ाऊं, बंद कर दूं। बोलिए थोड़ा जोर से, और तुम ही नहीं बोले, इसी भारत के विद्वान बोले, स्वामी अलगदानंद जी बोले, माँ हलीमा की गोद में देख के सरकार का, सरकार का जब रूप स्वरूप देखा, तो ये स्वामी जी बोले, इसी भारत में रहकर जब इन्होंने किताबों का अध्ययन किया और आका की सुंदरता को देखा, तो इनका कलम भी अंगड़ाई लेने लगा। लेकिन आवाज बढ़ा के बोलो तेरा जोर से, ये स्वामी अलगदानंद जी बोले कि सुंदर रूप, कि सुंदर रूप कमल मुस्काई, और नाम मोहम्मद जगमा छाई। तब के बोलो जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत अच्छा बाबा जिंदाबाद। और ये स्वामी अलगदानंद जी हैं, मैदाने महशर का जब नक्शा खींचा, वो कहते हैं कि महापर्वे के दिन कोई किसी का ना होगा, तो वो कहते हैं कि जब संग्राम का, जब महासंग्राम होगा, कि जब जब संग्राम का दिल हो, उस दिन मोहम्मद मोहम्मद हो। आपका बोलो सुभान अल्लाह, बहुत अच्छा भाई जिंदाबाद जिंदाबाद। हजरत हलीमा शादिया का एक ही काम है, कभी तलवा चूम रही है। आला हजरत नहीं बोले, अरे बरेली के रजा नहीं बोले, अच्छे रजा नहीं बोले, प्यारे रजा नहीं बोले, मुजद्दिद रजा बोले, मुहक्किक रजा बोले, मुफस्सिर रजा बोले, जिनके तलवों का धोवन है आबे हयात। अल्लाह अल्लाह, वाह वाह वाह, जिनके तलवों का धोवन है आबे हयात है वो जानी मसीहा। अब बोलना चाहिए, इन हाथों को गवाह करो, है वो जाने मसीहा। सबसे आला व अवला हमारा नबी, सबसे बाला व बाला हमारा नबी, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। खल्क से औलिया, औलिया से रसूल, और रसूलों से हमारा नबी। कभी तलवा चूम रही, कभी हाथों को चूम रही, कभी पेशानी को बोसा दे रही। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, वो क्या वक्त होगा, क्या मंजर होगा। अरे कुर्बान जाओ यार, कुर्बान जाओ खुदा की कसम। हजरत हलीमा सादिया है चूम रही। अब किसी का काम काज करने नहीं जाते, सिर्फ एक ही काम है हलीमा सादिया का। अगर इजाजत हो तो मैं आपको बता दूं कि काम कितना प्यारा है, कि उसे हाजत न थी कुछ और अब खाने पकाने की, कि वो तो बन गई मालिक खुदा के हर खजाने। सुबह से शाम, सुबह से शाम मुतक तो शहर भर में घूम लेती थी, मगर जब भूख लगती थी लबों को चूम। बहुत अच्छा बात जिंदाबाद जिंदाबाद। कारी अली साहब ने मुझसे कहा था कि आपको थोड़ी देर तकरीर करना है, तो अब अगर आप तकरीर के मिजाज में हैं और बिल्कुल हवाले के साथ, इस यकीन के साथ जरा तड़प के बोलो सुभान अल्लाह। हजरत हलीमा शादिया घर में है। एक दिन हजरत उम्मे खौला आती है, ये उम्मे खौला शादिया है, हजरत हलीमा के घर आई और आकर के कहा, इदा अवदअतु फिल मंजिल इस्तग्नि अनिल मिसबाह। ऐ हलीमा, क्या रात भर तेरे घर में चराग जलता है, जो तेरा घर जगमग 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 होता है, तेरे घर में उजाला उजाला होता है। अरे सुन्नी बोल जरा दो, मैं किसी
नेता की बात नहीं कर रहा हूँ, पॉलिटिशियन की बात नहीं कर रहा हूँ, रहमत आलम जगत गुरु की बात कर रहा हूँ, सरवरे आलम की बात कर रहा हूँ। हजरत हलीमा साजिया कहती है, उम्मे खौला मैं अपने घर में कोई चिराग नहीं जलाती, तो कहा तेरा घर जगमग जगमग क्यों होता है? कंगल वालों अख्तर रजा सुल्तानी को कहने की इजाजत दी जाए, हजरत हलीमा साजिया फरमाती है, लवल्लाही लाउकदु नारन वलाकिन्नहु नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हजरत हलीमा फरमाती है, उम्मे खौला मैं अपने घर में चिराग नहीं जलाती, ये रोशनी तो मोहम्मद के नूर से होती है, ये रोशनी तो मोहम्मद के नूर। अब वही पैगंबर फरमाते हैं, आपकी नजर मेरी तरफ दिल मदीने की तरफ, बात को खत्म कर देता हूँ। सुने इसी भारत के एक विद्वान है, वो कहते हैं न चोर हारियम न राज्य हारियम, न कोई चोर चोरी कर सकता है न कोई जालिम राजा उसे हर सकता है। वो क्या है? आप दिव्य शक्ति कहते हैं, मेरे आका फरमाते हैं, अल इल्म सिलाह आमंतु बिल्लाह, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, ऐ लोगो तुम इल्म के जानने वाले बन जाओ, जानने वाले ना बन सको तो जिनके सीने में इल्म है उनके मानने वाले। आज के जलसे से कैप्टन साहब के घर से ये पैगाम, एरा शरीफ से एक अदना सा खादिम आया, अपने घरों को दीनी किताबों से आरास्ता करें, अपने बच्चों को खुदा के वास्ते पढ़ाएं। अगर आपके तीन बच्चे हैं, चार बच्चे हैं, अल्लाह ने आपको कसीरुल अयाल बनाया है, तो जहां आप अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करते हैं, वहां अपने बच्चे को आप, अल्लाह ने अगर आपको दौलत से नवाजा है तो डॉक्टर बनाइए, इंजीनियर बनाइए, वकील बनाइए, और एक बेटे को इस मैदान में उतारिए, पढ़ाइए, और उन बच्चों को भी दीन इतना तो पहले सिखाइए ताकि वो हराम और हलाल की तमीज रखे। बाकी कहीं किसी किताब में ऐसा नहीं लिखा है कि पूरे कौम मुस्लिम के लोग ही आलिम हैं। ये हुक्म है, तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल मुस्लिम व मुस्लिमा, हर मर्द औरत पर, हर बूढ़े नौजवान पर इल्म दीन का हासिल करना फर्ज है। खुदा के वास्ते आज इल्म की शमा, बहुत सारे लोग मैंने ऐसे भी देखे, नहीं अंग्रेजी ना पढ़ाना, ये ना पढ़ाना, अरे भाई कहाँ, जो इल्म आपको नफा पहुंचाए वो पढ़ाई। हम ना तो लड़ने की बात कर रहे हैं ना झंझट की बात कर रहे हैं, आज आपके पास डंडा नहीं है, वही अंग्रेजी पढ़कर के लोगों ने जो है वो लेजर गन बना दिया, एक बार बटन दबाया 100 लोगों का काम कर दिया, वो इल्म से ही तो किया उन्होंने। पढ़िए, बच्चों को पढ़ाइए, और माशाल्लाह खुशी ये हुई कि शहर सदर भी तशरीफ फरमा है, और मोहसिन कौम मिल्लत हाजी मुस्तकीम साहब, ये पैगाम मैं दे करके जाता हूँ कि सदर साहब खिदमत की आपने एक लंबे अरसे तक, अब ये मौका ऐसा है जिंदगी का तो कोई भरोसा नहीं, यहाँ पर आप एक ऐसी पहल करें हाजी साहब कि चाहे छोटा सा हॉस्पिटल भी बन जाए शहर के अंदर, हमारे कॉलेज वगैरह हों, कॉलेज हो जहाँ पर हमारे बच्चे पढ़े, कुछ ऐसा कदम उठा डालिए। कारी अखलाक साहब को अल्लाह तशरीफ फरमा है, अल्हम्दुलिल्लाह झांसी के अंदर एक बड़ा जबरदस्त काम होने जा रहा है, एमएमसी हॉस्पिटल सरकार मीरा मोइनुद्दीन एरची के नाम से, तड़प के बोलो, हमने मीटिंग हुई उसमें ये तय हुआ, चौधरी खुर्शीद साहब झांसी में मौजूद है, उन्होंने कहा जगह हम देंगे, डॉक्टरों का इंतजाम हो रहा है, हमने कहा 20 बेड न हो 10 हो लेकिन हमारे हो, तड़प के बोलो सुभान अल्लाह। और देख लीजिए पेट ज्यादा बढ़ा नहीं पाए हैं हम, बुंदेलखंड की कहावत है कि सांची बात सटुल्ले कहे सबके मन से उतरे रहे, बुंदेलखंडी आदमी हूं, वही गाजी मिल्लत जब आए थे मौरानीपुर, हाशमी मियां साहब, मौरानी मियां साहब वो कह गए कि बुंदेलखंड की दो चीजें मशहूर हैं, एक झांसी की रानी, दूसरे मौलाना अख्तर रजा सुल्तानी। ठीक है, खुदा के वास्ते सारे बुजुर्ग हमारे, हम मुरीद होते हैं, फैज लेते हैं, लेकिन अब जितने बड़े तादाद में आप नारेबाजी हुल्लड़बाजी करते हो, अब इसको इल्म में आप तब्दील कीजिए, तब तो कमाल। जमाल और नूर का मंदिर अली अली बोले, अली के नाम पे बोल दो सुभान अल्लाह, लेकिन साथ ये भी ख्याल रहे कि पड़ोसी मुल्क से एक नारा उठा था, दमादम मस्त कलंदर अली का चौथा नंबर, अली का पहला नंबर, अली का। इन चीजों को भी आप देखते चलिए, अगर मौला अली खैबर शिकन बाबुल इल्म जो है,
अगर उनका पहला नंबर है तो जनाबे वाला हजरत अबू बकर का कौन सा नंबर है? सैयदना सिद्दीक अकबर जो यार गार है उन्हीं से पूछता हूं मैं कि आप बता दीजिए कि अबू बकर का कौन सा नंबर है। दुनिया की हर मस्जिद का खतीब व इमाम पढ़ता है बादल अंबिया इब तहकीक अमीरुल मोमिनीन अबी बकर सिद्दीक रदियल्लाहु तआला अन्हु। तलब के बोलो जोर से, कहना है तो यूं कहिए दमादम मस्त कलंदर अबू बकर का। पूरा मजमा बोले ताकि ईमान में हरारत हलावत पैदा हो। दमादम मस्त कलंदर अबू बकर का, दमादम मस्त कलंदर उमर का दूजा नंबर, दमादम मस्त कलंदर उस्मान गनी का तीसरा नंबर, अब यूं कहिए दमादम मस्त कलंदर अली का। अरे ये हमारे बाप दादे हमारे उलमा का इजमा रहा है ये 14 सदियों में। अब ये तो दौर ऐसा है कि यहाँ तो आए दिन कोई ना कोई आ रहा है लपेट। खुदा के वास्ते पहचानो यार, पहचानो। और अली मैं अर्ज कर रहा था जमालो नूर का मंदर अली अली बोले, ये क्या कमाल के गोया अली अली बोले। मजा तो जब है कि गूंगा अली अली बोले। अली से बड़ा इंसाफ कौन कर सकता है? आखिरी बात कहता हूँ, अली से बड़ा इंसाफ कौन करेगा? अली अली कौन? अली पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अना मदीनतुल इल्म वालीन बाबुहा। आका इरशाद फरमाते हैं मैं इल्म का शहर हूँ अली उसका दरवाजा। अली के नाम पे बोलो जोर से, मैं इल्म का शहर हूँ अली उसका दरवाजा। अना दारुल हिकमत वालीन बाबुहा, मैं हिकमत का शहर हूँ अली उसका। मिलकर बोलना चाहिए अली उसका दरवाजा। कौन अली, कैसे हैं अली, किनको कहते हैं अली? तो अली वो हैं जो खैबर शिकन हैं, फातह ज़मन हैं, दुलदुल सवार हैं, साहिब ज़ुल्फ़िकार हैं, दामाद पैगंबर हैं, फातह खैबर हैं, फातिमा के शौहर हैं, हसनैन के वाली। अरे जोर से बोल, सुन ली जोर। कौन अली? मकामे खैबर में 40 सहाबा मिलकर जिस दरवाजे को ना उठा सके अली ने तनहा उठा दिया। जब तो अख्तर रजा सुल्तानी कहता है फौलाद का दिल पत्थर का जिगर सब पारा पारा होता है, जब नाम अली का लेते हैं मैदान हमारा होता है। अपनी जगह ली मैंने, यमन से काफिला चला। कहां से? यमन से काफिला चला। देखा उसमें बड़े बहादुर लोग, नजफ अशरफ पहुंचे, मौला अली की तुर्बत के सामने वो खड़ा हो गया। इंसाफ बता रहा हूँ, जब तराजू में तोलो तो इंसाफ कर लो। और ये मौला अली है, नजफ अशरफ से काफिला रुक गया, यमन से काफिला आया। मौला अली की तुर्बत के सामने एक नौजवान तीर तरकश के साथ तलवार के साथ तुर्बत मौला अली के सामने खड़ा हो गया, मजार मौला के सामने। काफिले ने पड़ाव डाल दिया। वो नौजवान कहता है बड़ा बहादुर है, जरी है, कवि है। वो कहता है अय अली, अय अली, मैंने सुना है कि आपके जमाने में कोई बहादुर आपके सामने टिकता नहीं था। अय अली, मैंने सुना कि आपके पास जुल्फिकार थी, और वो जुल्फिकार कि जिस जुल्फिकार ने हमेशा इंसाफ किया है। लेकिन अली, मेरी दिली तमन्ना ये थी कि काश आप होते यहाँ, आज अगर आप यहाँ होते तो मैं आपसे दो दो हाथ कर लेता। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। उस नौजवान की जुरत देखो, उसकी हिम्मत देखो, क्या बक रहा है। इतना कहना था कि अचानक तुर्बत मौला अली से एक जन्नाटेदार वार उठा और उस नौजवान के दो टुकड़े कर दिए। जो नौजवान मजारे मौला पर ललकार रहा था कि अली अगर आज आप होते तो मैं आपसे मुकाबला करता, मैं देखता कि तुम्हारी जुल्फिकार में ज्यादा ताकत है या मेरी तलवार में ज्यादा ताकत है, मैं देखना चाहता था, दो दो हाथ आपसे करना चाहता था। इतना कहना था, उस शख्स के एक जन्नाटेदार वार उठा, बीच से उसे काट करके रख दिया, दो टुकड़े हो गए। बात 2 मिनट में खत्म होगी, लेकिन बहुत प्यारी बात है। दो टुकड़े हो गए, पूरे काफिले में हाहाकार मच गया। क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ? कहा कि इसके टुकड़े करके रख दिए, दो टुकड़े। काफिले का सरदार आया, क्या हुआ, ये कैसे हुआ? कहा ये कुछ यहाँ कह रहा था कैली, मैं आपसे जो है दो दो हाथ करना चाहता हूँ,
अचानक एक बार हुआ और इसके दो टुकड़े हो गए। काफिले का सरदार परेशान, जा रहे थे दमिश्क लौट गए यमन के लिए, कहा चलो क्योंकि खून का बदला खून का बदला खून, आंख का बदला आंख, सर का बदला सर, कहा चलो यमन पहुंचे। ये काफिला वापस पहुंचा, जैसे ही ये अपने डेरे पर पहुंचे हैं इस लाश के दोनों पल्लों को बांध लिया गया है। हजरत ज़ी वक़ार मुझे कहने की इजाजत दी जाए, वहां पहुंचे जाकर के उसके बाप को बुलाया गया। काफिले के सरदार ने कहा कि तुम्हारे बच्चे ने ऐसा ऐसा काम किया, हमने किसी ने नहीं मारा है, हमारा कसूर नहीं है। ये दुर्बत्ते मौला के सामने खड़ा होकर सुना है कि कुछ भाइयात बातें कर रहा था, अचानक एक जन्नाटेदार वार हुआ, इसके दो टुकड़े हो गए। बाप बोला मैं नहीं मानूंगा। बाप ने कहा क्योंकि काफिले का सरदार लेके गया था जिम्मेदार, वो था कि इसकी मौत कैसे हुई। बाप ने कहा मैं नहीं मानूंगा। सारे लोग परेशान, का क्या किया जाए। बाप ने कहा मैं ऐसे नहीं मानूंगा, एक तराजू लगाया जाए, एक तराजू लगाया जाए, मीजान लगाया जाए। काम समझे नहीं, कहा तराजू तो लगाओ। तराजू लगाया गया, काफिले के सरदार वहां पर मौजूद हैं। बाप ने कहा दोनों लाश के दोनों जो खड़े हैं कमर से लेकर के यहाँ तक नीचे और जो है ये कमर से लेकर के सर तक, कहा इन दोनों को अलग अलग जो है तराजू के पल्लों में रखो। बाप खड़ा हो गया, जैसे ही रखा गया उसने मीजान पर नजर डाली, कांटे पर देखा कि ना एक रत्ती कांटा इधर है ना उधर है, ना एक माशा इधर है ना उधर है। बाप कहने लगा कत्ल तुमने नहीं किया, मैं समझ गया कि ये कैसे मारा गया। कहा जुल्फिकार अली ने इसे काटा है, जुल्फिकार अली ने इसे काटा है। कहा वो कैसे? कहा अगर दुनिया में कोई इंसाफ कर सकता है तो उसका नाम अली है, इसे ऐसे काटा है, न एक माशा इधर है, न एक माशा इधर है। मेरे भाइयों अपनी दुकानों में जब कुछ तौला करो, इन्नल्लाह युहिब्बुल मुक्सितीन, कुरान में अल्लाह ने फरमाया कि इंसाफ किया करो। अहमद रजा में जीता हूँ, मैं मुजाहिद का एक जीता हूँ, बाजुओं में दम है इसलिए मेरे कि मैं बरेली का दूध पीता हूँ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। तोशा शरीफ आ गया, ये किस्से लतीफ अभी ना तमाम है, जो कुछ बयां हुआ वो आगाज़ बात था। 23 अप्रैल को मैं तमाम मुहब्बाने अहले बैत बुजुर्गों के मानने वालों को दावत दे के जा रहा हूँ। कारी अकील साहब ने हालांकि इश्तहार भी छाप दिया है, 23 अप्रैल को एरस शरीफ में आप हजरात तशरीफ लाएं और हजरत मीर सैयदना इब्राहिम एरची के फैजान से माल हो। मैं दावत दे के जा रहा हूँ और आप लोग आते रहिए, क्योंकि ये एरस शरीफ वो है जहाँ मुफ्ती नानपारा ने कभी जूता चप्पल नहीं पहना। आते थे तो नंगे पांव आते थे और एरस की बेतवा नदी में आप लोगों को लगाते के जाओ, कंकर इकट्ठे करो, पत्थर, वो पत्थर इकट्ठे किए जाते, फिर आप जयपुर लेकर जाते, तरसवाते, फिर मुरीदों को मुतवसलीन को तकसीम करते, ये कहकर लो अंगूठी बनवा लेना, ये एरस शरीफ का पत्थर। ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज ने जहाँ तालीम हासिल की, इतने बड़े बड़े पाए के बुजुर्ग, हिंदुस्तान की तारीख में सबसे पहली अरबी यूनिवर्सिटी जो कायम हुई वो एरस शरीफ में कायम हुई, भारत की तारीख है। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग आया करें और अपनी अकीदतों का इजहार किया करें। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह, जोर से कलमा शरीफ पढ़िए, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अस्तग़फिरुल्लाह, या अल्लाह मेरे बोलने में आपके सुनने में जाने अनजाने कोई लफ्ज़िश खता हो गई हो, ऐ अल्लाह माफ़ फरमा, और जो सही बोला गया हो हमारे तमाम अहबाब ज़ी वक़ार को उस पर अमल की तौफीक अता फरमा। अस्सलाम वालेकुम।